साइड चले क्या? इधर जाए? इधर सारा हम लोग का शायद एग्ज़ाम पड़ा था मालूम, 10 का एग्ज़ाम पड़ा था यहाँ पे। हाँ तो लग रहा आगे है मालूम। किधर जाए? इधर चले, इधर चले। बंद हो गया सिंगल। नहीं गाड़ी तो आ रही है। इधर भी नहीं लग रहा है। हाँ यहाँ भी नहीं है। फोन बज रहा है। अब भी नहीं निहाल है। ये कौन सा नंबर? हेलो हाँ हम इधर है क्या ना अलीपुर के पास। बोल क्या कर वहाँ पे? ऐसे घूमने आए थे। बोल तू किधर है? वारिस के साथ है। बोल वीडियो बनाने गया था? हाँ वही। वीडियो बना के नहीं हाँ चल ठीक है। अच्छा लोग किधर गया? अलीपुर का साइड है ना। वीडियो बना रहा। जूता वूता पहने है कि नहीं? ये नहीं है यार, इधर भी ये नहीं है। फिर ऐसे चल ब्रिज मार के नहीं जूता रुक ठीक है। हमारे के गले में ये था। बंगाली एरिया हमेशा शांत।
इधर वापस हाँ वो वाला बड़ा ब्रिज था यार हाँ बड़ा ब्रिज था वो वाला ये तो बहुत छोटा पैसा था हाँ वो तो बहुत छोटा ब्रिज है यार सीधा से जगह है ना वहाँ से राइट बहुत ही जगह है हम तो रहते थे कितना फर्स्ट फ्लोर पे हाँ आज ये नहीं है। आज हम आगे निकलते हैं। सीधा हाँ, आगे आ रहे हैं। अरे हम देख रहे भाई देखना भी गलत बात है क्या सब देखा ये वाला क्योंकि वो ब्रिज से ही जगह था बड़ा वाला ब्रिज था वैसे उतर के ऐसे घुस जाना था इतना तो याद है वो आगे जो है ग्रीन राइट पर लेफ्ट है तो रुके क्यों तो लेफ्ट तो फ्री रहता है हाँ ये वाला यही वाला रे यही वाला है हाँ रे यही वाला है इधर से गली होगा राइट या लेफ्ट गली होगा ब्रिज के नीचे से